बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम नवीद अंजुम है। मैं स्वाबी से बिलोंग करता हूँ। मुझे ये गर्दन की तकलीफ़ तकरीबन 2008 से थी और पैरों की जो तकलीफ़ थी, मेरा जो शर्टीका था, ये 2014 फरवरी में मुझे तकलीफ़ शुरू हुई थी। दोस्तों ने मशवरा दिया कि यहाँ पर आ जाऊँ। यहाँ पर आ गया तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज अपने आप को 80% बेहतर महसूस कर रहा हूँ। इंशाअल्लाह डॉक्टर साहब ने जो हिदायत बताई उस पर अमल करूँगा तो इंशाअल्लाह और भी बेहतर हो जाऊँगा। मेरा तमाम दोस्तों से यही मशवरा है, दोस्तों को यही सजेशन दे रहा हूँ कि आप ऑपरेशन से पहले या टीकों वगैरह से पहले एक मरतबा डॉक्टर साहब के पास आ जाएं और डॉक्टर साहब से इलाज करवाएं। इंशाअल्लाह आप बेहतरी महसूस करेंगे। जज़ाकल्लाह।